हेलो गाइस, स्वागत है। हम नया वीडियो है। हम चिट कोड बताने हैं। चिट कोड थार का चिट कोड, ये अलग ही थार है। ये मॉडिफाइड थार का चिट कोड मैं बताऊंगा। मॉडिफाइड थार का चिट कोड 9090 ये तोड़ दो और मॉडिफाइड थार मिल गया। एंड ये थार मॉडिफाइड थार नहीं, ये देख, ये बहुत अच्छा थार है। एंड मॉन्स्टर थार में आपको बताने हैं। इसका चिट कोड 09090 इसको डाल दिए, मॉन्स्टर थार मिल गया। बोलेरो भी चिट कोड बतानी है। बोलेरो का चिट कोड है 3100। ये है बोलेरो का चिट कोड। ये सुपर बोलेरो है, ये देख साइड में सुपर बोलेरो, ये बहुत अच्छा है। ये हम चला के देखें। चला दे, ये देख बहुत अच्छा है। ओ नाइस नाइस, ये क्या हुआ? ये तो बहुत अच्छा है। हम चिट कोड और बताने स्कॉर्पियो का चिट कोड। स्कॉर्पियो का चिट कोड है 333 और स्कॉर्पियो आ जाएगा। ये देख स्कॉर्पियो आ जाए। एंड रोल्स रॉयस का चिट कोड हम बतानी है। ये चिट कोड है 2000। ये डालते रोल्स रॉयस आ गया। ये देख बेस अच्छा है। कवासाकी निंजा मैं बता दूंगी। कवासाकी निंजा का चिट कोड 3000। ये देख कवासाकी आ गया। ये बहुत अच्छा है कवासाकी, ये तो बहुत अच्छा है। बोलेरो भी यही रह गया, स्कॉर्पियो भी, कवासाकी निंजा, एस्टवार, रोल्स रॉयस भी। हाउस का कलर चेंज कर दे। ये हम टूल्स पे चलते, RGS टूल्स पे चल और हम डाल देंगे हाउस कलर ब्लू। हम ब्लू डालते, ये देख हाउस का कलर ब्लू हो गया। चल के देखते हैं। देखिए हाउस का कलर ब्लू हो गया। बेटा क्या हुआ? ये देख हाउस का कलर ब्लू हो गया। हम कार के पास चलते, कार शॉपिंग में चलते। गाड़ी नहीं है, हम उसको उतर जाएंगे और RGS टूल में हम कार बाइक डाल देंगे। और इसमें हम हमारे घर में चलते हैं और कार मिल गया। ये क्या हुआ? ये देख
ये कार आ गया लैम्बोर्गिनी, अच्छा कार मिल गया गैस। हम यहाँ गाड़ी मिल गया। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, हम वीडियो ख़त्म करेगी। बाय बाय गैस, लाइक सब्सक्राइब करो।